जहां आज के समय में लोग कहते हैं कि इस दुनिया में इंसानियत खत्म हो चुकी है, वहीं तमिलनाडु के एक गांव के लोगों ने क्या खूब इंसानियत दिखाई है। इस गांव के कुछ निवासियों ने पाया कि एक पक्षी ने अपने अंडे मुख्य स्विच के पास दिए हैं। इस स्विच से पूरे गांव की स्ट्रीट लाइट जलती थी। फिर भी उस गांव के सभी निवासियों ने मिलकर ये फैसला किया कि वह तब तक लाइट नहीं जलाएंगे जब तक उन अंडों से बच्चे बाहर नहीं आ जाते, और यह 45 दिनों तक चला।